छींक लगता छोटी चीज है, पर इसका साइंस आपको पागल कर देने वाला है। तो चलिए देखते हैं। जैसे ही नाक में धूल, धुआं या कोई भी टाइनी पार्टिकल जाता है, नाक के अंदर बैठे हाइपर एक्टिव सेंसर्स तुरंत अलर्ट हो जाते हैं। ये मैसेज सीधा जाता है दिमाग के स्नीज सेंटर को और फिर शरीर शुरू करता है क्लीन अप मोड। आंखें अपने आप बंद, सीना कंप्रेस करता है, डायाफ्राम नीचे पुश करता है और बस शरीर एक प्रेशर बम बन जाता है। अगले ही पल 150 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से हवा फटकार कर बाहर निकलती है और यही है आपकी छींक, एक टाइनी एक्सप्लोजन जो आपकी नाक को बचाती है।